पुरंजन उनका जो वाइफ है पुरंजनी को मना के फिर से सेक्स एंजॉयमेंट शुरू किया। इस श्लोक में दिया हुआ है भागवतम का, तो उसका मैं ट्रांसलेशन में पढ़ रहा हूँ। तो पुरंजन क्या बोला, माय डियर क्वीन, ड्यू टू माय सिनफुल डिजायर्स आई वेंट टू द फॉरेस्ट टू हंट विदाउट आस्किंग यू, आपको बोले बिना मैं चला गया। देयरफॉर आई मस्ट एडमिट दैट आई हैव ऑफेंडेड यू, नॉनदलेस थिंकिंग ऑफ मी एज योर मोस्ट इंटीमेट सबॉर्डिनेट। देखिए हस्बैंड है लेकिन बोल रहे सबॉर्डिनेट हो गया हूं। हस्बैंड इज नॉट सपोज टू बी सबॉर्डिनेट, वाइफ इज सपोज टू बी सबॉर्डिनेट, बट व्हेन वन इज हैविंग सो मच यू नो हेनपेक्ट हस्बैंड ही कॉल्स हिमसेल्फ एज सबॉर्डिनेट। यू शुड स्टिल बी वेरी मच प्लीज्ड विथ मी, फैक्चुअली आई एम वेरी मच बिरीव्ड, बट बीइंग पियर्स्ड बाय द एरो ऑफ क्यूपिड आई एम फीलिंग लस्टी। फिर से उसको सेक्स जाग गया पूरा एकदम। बीइंग पियर्स्ड बाय द एरो ऑफ क्यूपिड, कामदेव का एरो उसका हार्ट में लग गया। बट वेयर इज द ब्यूटिफुल वुमन हु वुड गिव अप हर लास्टी हस्बैंड एंड रिफ्यूज टू यूनाइट विथ हिम। तो उनको वाइफ को बोल रही है कि डोंट रिफ्यूज मी, डोंट रिफ्यूज टू यूनाइट विथ हिम। तो इसका पार्पट में श्रील प्रभुपाद क्या बोल रहे हैं थोड़ा पढ़ते हैं, आज वो शेयर नहीं कर रहा हूँ मैं, शेयर नहीं करने के लिए बहुत सारा वो इंटरनेट का डिस्टर्बेंस हो रहा था, तो मैं ही पढ़ रहा हूँ देख के। बोथ मैन एंड वुमेन डिजायर वन अनदर इन दिस मेटेरियल वर्ल्ड, दिस इज द बेसिक प्रिंसिपल, दैट इज द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ मेटेरियल एग्जिस्टेंस। वुमेन इन जनरल ऑलवेज कीप देमसेल्व्स ब्यूटीफुल सो दैट दे कैन बी अट्रैक्टिव टू देयर लास्टी हस्बैंड्स। वी जनरली सी इन द रोड्स एंड स्ट्रीट्स ऑल्सो इन दिस वर्ल्ड दैट यू नो वुमेन आर यू नो दे आर ड्रेस्ड वेरी नाइसली, दे डिलीबरेटली डू इट। इसके बाद क्या बोल रहे हैं प्रभुपाद, When a lusty husband comes before his wife, the wife takes advantage of his aggressive activities and enjoys life. Generally, when a woman is attacked by a man, whether her husband or some other man, she enjoys the attack being too lusty. In other words, when one's intelligence is properly utilized, both the intellect and the intelligent person enjoy one another with great satisfaction. As stated in Srimad Bhagavatam, yan vaithunadi griho medhi sukham ni tuchham, kandu yena karayori vadukha dukham. The actual happiness of the karmis is sex life. Log kyu itna itna mehnat kyu kar raha hai? Why they are working so hard? 24 hours work hard karne ke liye nahi, raat mein aake taaki sex enjoyment kar paaye, isliye. They work very hard outside the home and to satiate their hard labor, they come home to enjoy sex life. Prabhupada is writing. King Puranjana went to the forest to hunt and after his hard labor, he returned home to enjoy sex life. Home return karke bahut jyada mehnat nahi karna chahta hai koi. Especially at the night time, people want to have sex. If a man lives outside the home and spends a week in a city or somewhere else, at the end of the week, he becomes very anxious to return home and enjoy sex with his wife. Just see what is Prabhupada is writing. This is the reality. This is confirmed in Srimad Bhagavatam. Yan maithunadi griho medhi sukham nituchha. Srimad Bhagavatam 7.9.45. Karmis work very hard simply to enjoy sex. Modern human society has improved the materialistic way of life simply by introducing unrestricted sex life in many different ways. This is the prominently visible in the Western world. Western world, people do not even shy to have sex in the street without any shyness. So this is the purport of this verse till which we covered last day. So now we'll start the new two remaining chapters. That will completely complete the story. So I'm sharing. Yeah, I think it is visible. Yeah. The great sage Narada continued. Abhi kya hua? This chapter is named as Attack by Chanda Vega on the city of King Puranjan. Chanda Vega attack hua.
एंड द कैरेक्टर ऑफ काल कन्या। अभी छंदभेद और काल कन्या का और भी दो कैरेक्टर है, उसका कहानी आएगा। द ग्रेट सेज नारद मुनि कंटिन्यूड, माय डियर किंग, आफ्टर बिवल्डरिंग हर हस्बैंड इन डिफरेंट वेज एंड ब्रिंगिंग हिम अंडर हर कंट्रोल, द वाइफ ऑफ किंग पुरंजना गेव हिम ऑल सेटिस्फेक्शन एंड एंजॉयड सेक्स लाइफ विद हिम। बहुत बहुत एंजॉय किया। द क्वीन टूक हर बाथ एंड ड्रेस्ड हरसेल्फ नाइसली विद ऑल ऑस्पिशियस गारमेंट्स एंड ऑर्नामेंट्स। After taking food and becoming completely satisfied, she returned to the king. Upon seeing her beautifully decorated attractive face, the king welcomed her with all devotion. Sochiye, now when one is dressed nicely, then he becomes especially woman, when she takes bath and dresses nicely and looks fresh, at that time she looks more sexually attractive, and then enjoyed. Queen Puranjani embraced the king, and the king also responded by embracing her shoulders. In this way, in a solitary place, they enjoyed joking words. Thus, King Puranjana became very much captivated by his beautiful wife and deviated from his good sense. He forgot that he is passing, that the passing of days and nights meant for his lifespan was being reduced without profit. लोग जब एंजॉयमेंट में लाइफ बिताता है ना, तब वो भूल जाता है कि कैसे दिन और रात बहुत जल्दी बीत जाते हैं। मेटेरियल एंजॉयमेंट में इतना ज्यादा जब स्ट्रॉन्ग हो जाता है, कैसे दिन बीत गया, कैसे एक महीना बीत गया, समझ ही नहीं आया। इन दिस वे इंक्रीजिंगली ओवरवेल्म्ड बाय इल्यूशन, किंग पुरंजना ऑल्दो एडवांस्ड इन कॉन्शियसनेस रिमेंड ऑलवेज लाइंग डाउन विद हिज हेड ऑन द पिलो ऑफ हिज वाइफ्स आर्म्स। In this way, he considered woman to be his ultimate life and soul. Becoming thus overwhelmed by the mode of ignorance, he could not understand the meaning of self-realization, whether regarding his own self or the supreme personality of Godhead. देखिए पुरंजन उस टाइम पे ऐसा नहीं कि पुरंजन को शास्त्र का ज्ञान नहीं था। रावण को भी शास्त्र का ज्ञान था। बहुत ज्ञान बहुत लोगों को बहुत कुछ होता है, लेकिन प्रैक्टिस मेन प्रैक्टिस सब नहीं कर पाता। ज्ञान तो सबको है, ज्ञान रह के भी लोग गलती कर देते हैं। यही है मेटेरियल, दिस इज द पावर ऑफ मेटेरियल एनर्जी, सो पावरफुल इट इज, माया इज सो पावरफुल। तो पुरंजन को सब पता था, शास्त्रों में अच्छा खासा ज्ञान था उसको। हिरण्यकशिपु को भी बहुत ज्ञान था। हिरण्यकशिपु सबसे बड़ा जो राक्षस है, उसका जो लड़का को भक्ति करने ही नहीं देगा हिरण्यकशिपु, रोक नहीं पाया प्रहलाद महाराज को, नहीं रोक पाया। लेकिन हिरण्यकशिपु को भी शास्त्रों में बहुत नॉलेज था, भगवत गीता पूरा पढ़ा हुआ था। तो सिर्फ पढ़ने से नहीं होगा, हम लोग को अप्लाई भी करना है अपने जीवन में, और उस हिसाब से जीवन को प्रैक्टिस में भी लाना है शास्त्रों का नॉलेज को। तो ये यहाँ पे लिखा गया है कि पुरंजन वॉज ऑल द एडवांस्ड इन कॉन्शियसनेस, ही वॉज हैविंग ऑल द नॉलेज ऑफ द स्क्रिप्चर्स, but still he was lying down with his head on the pillow of his wife's arms. Just imagine. Then what happens? My dear King Prachina Barishad, Narad Muni is telling to Prachina Barishad. In this way, King Puranjana, with his heart full of lust and sinful reactions, began to enjoy sex with his wife, and in this way, his new life and youth expired in half a moment. When one enjoys in this way, what happens, you know, life passes very fast. And he goes to the old age phase. The great sage Narada then addressed King Prachina Barishad. O one whose lifespan is great, Virat, in this way, King Puranjana begot 1100 sons within the womb of his wife Puranjani. Can you imagine? 1100 ladka ho gaya. 1100 sons he begot in the womb of Puranjani. O Prachina Barishad, in this way, King Puranjana also begot 110 daughters also. All of these were equally glorified like the father and mother. Ordinary nahi tha. Wo log bhi, ladka ladki ko bhi shastra ka knowledge tha. Wo log bhi, they were also having lot of qualities. All of these were glorified like the father and mother. Their behavior was gentle and they possessed magnanimity and other good qualities. Aisa nahi ki aajkal ka din ka ulta pulta sab jo बैड क्वालिटीज, वैसा लड़का लड़की नहीं था। दे वर हैविंग ग्रेट क्वालिटीज। सो पुरंजन, पुरंजनी एंड द
sons were not that, you know, they were having great qualities also. After this, King Puranjan, the king of Panchal country, in order to increase the descendants of his paternal family, married his sons with qualified wives and married his daughters with qualified husbands. This is the duty of grihasthas. ladka ladki ko shaadi dilwana. Wo bhi duty bhi kiya. Aisa nahi ki sirf unrestricted sex kar raha hai. Duty bhi kar raha hai Puranjan aur Puranjani. So of these many sons, each produced hundreds and hundreds of grandsons. इस तरीके से पूरा जो सिटी था, होल सिटी ऑफ पांचाल, सिटी का नाम है पुरंजन का शहर पांचाल, बिकेम ओवरक्राउडेड बाय दिस सन्स एंड ग्रैंडसन्स ऑफ किंग पुरंजन. पूरा ओवरक्राउडेड हो गया. दिस सन्स एंड ग्रैंडसन्स वर वर्चुअली प्लंडरर्स ऑफ किंग पुरंजन्स रिचेस, इंक्लूडिंग हिज होम ट्रेजरी सर्वेंट सेक्रेटरीज एंड ऑल अदर पैराफर्नेलिया. पुरंजन्स अटैचमेंट फॉर दिस थिंग्स was very deep rooted. ये बहुत important है, इसको हम लोग पार्ट पढ़ेंगे इसका. 427:10. Let's see the what Prabhupada is telling. Go deeper into the meaning of this verse. Let's see. What does it mean? पुरंजन इतना इतना बढ़ाया, हाँ, अपना लड़का लड़की इतना increase किया, उसका शहर भर गया बहुत, हाँ, लेकिन वो कैसे बोल रहे हैं कि वो plunderer है? ये तो कैसे हो सकता है? क्या मीनिंग है इसका, देखते हैं. पर्पट में प्रभुपाद समझाते हैं. इन दिस वर्स द वर्ड रिक्त हरेशु मीनिंग प्लांडरर्स ऑफ वेल्थ इज वेरी सिग्निफिकेंट. वन सन्स ग्रैंडसन्स एंड अदर डिसेंडेंट्स आर अल्टीमेटली प्लांडरर ऑफ वन्स एक्युमुलेटेड वेल्थ. देयर आर मेनी सेलिब्रेटेड बिजनेसमैन एंड इंडस्ट्रियलिस्ट्स हु प्रोड्यूस ग्रेट वेल्थ एंड आर हाईली प्रेज्ड बाय द पब्लिक. But all their money is ultimately plundered by their sons and grandsons. Just see, ये तो match कर जा रहा है. ये तो recent story से match कर गया. शाहरुख खान का लड़का. गलत बोल रहा हूँ. शाहरुख खान देखिए, प्रभुपाद जो लिख रहा है वही match कर जा रहा है. शाहरुख खान इतना famous है, industrialist famous person, very famous in public. देखो match कर गया. कितना है वो, 15 दिन 20 दिन था जेल में. कितना 25 डेज था जेल में. 25 दिन में कितना पैसा उसको देना पड़ा, सोच नहीं सकता है कोई. इधर उधर से मतलब भर भर के बैग में भर के बोरा में भर भर के पैसा देना पड़ा वर्चुअली स्पीकिंग. तब जाके फाइनली बेल मिला. तो क्या बोलेंगे, गलत बोल रहे हैं प्रभुपाद. सोचिए, प्रभुपाद एंड स्क्रिप्चर्स आर नॉट टेलिंग समथिंग यू नो रॉन्ग और इमेजिनरी. Each of these wives had a separate establishment that necessitated expenditure of several thousands of rupees. Wife needs a lot of money to maintain wife. When I was engaged in talking with him, I saw he was very busy trying to secure money. So all his sons and grandsons would get at least 500,000 rupees each. So ek industrialist ka bare mein bol raha hai. Ek Prabhupada had this experience. So what happened then, Prabhupada is writing, such industrialists, businessmen or karmis are called mudas in the shastras. They work very hard, accumulate money and are satisfied to see that this money is plundered by their sons and grandsons. Such people do not want to return their wealth to its actual owner. Main ek aur ek example de raha hu. रेमंड का मालिक जो था, रेमंड कंपनी जो आज भी बहुत फेमस है टेक्सटाइल का बिजनेस, रेमंड का जो ओरिजिनल मालिक था, हाँ, जो रेमंड को इतना मेन स्टार्ट किया और फेमस किया रेमंड इंडस्ट्री को, तो क्या हुआ, वो तो 30 साल रेमंड कंपनी को संभाला, बहुत बड़ा फेमस भी व्यक्ति हो गया. हाँ, इसमें बहुत फेमस व्यक्ति हो गया इसमें, क्या इंडिया में. लेकिन फाइनली क्या हुआ, फाइनली वही वही जो बिजनेसमैन है रेमंड का जो मालिक है, वो क्या किया था, वो अपना संपत्ति क्या किया, उसका लड़का के नाम पे लिख दिया, बड़ा लड़का के नाम पे. और बड़ा लड़का के नाम पे जब ही लिख दिया, बड़ा लड़का क्या किया, बड़ा लड़का उस पिताजी को घर से भगा दिया. जस्ट इमेजिन, दिस इज रियलिटी, इज इट? हां, दिस इज रियलिटी.
बच्चे के लिए इतना किया, सोचिए। तो ये रियलिटी है, ये रेमंड का जो आवाज आसछे प्रभु, दरजाटा बंद कर दाओ, आवाज आसछे, डिस्टर्ब होच्छे। तो रेमंड का मालिक जो है वो सन के लिए दे दिया पूरा संपत्ति, बड़े सन के लिए, लेकिन जब ही संपत्ति मिला पिताजी को आउट कर दिया, वो भी भाड़ा घर में रहते हैं। सोचिए, तो प्रभुपाद जी गलत बोल रहे हैं, बोलिए, गलत नहीं बोल रहे हैं। सो इन दिस वे दिस स्टेटमेंट इज परफेक्ट व्हिच दिस श्रीमद् भागवतम इज टेलिंग। वाइफ, चिल्ड्रन, वुमेन, ग्रैंडसन, दीज आर प्लंडरर ऑफ द वेल्थ ऑफ द फादर। नेक्स्ट टेस्ट में, माय डियर किंग प्राचीन परिषद, लाइक यू किंग पुरंजन ऑल्सो बिकेम इम्प्लिकेटेड इन सो मेनी डिजायर्स, thus he worshipped demigods, forefathers and social leaders with various sacrifices which were all very costly because they were inspired by the desire to kill animals. लोग देखिए कितना मंदिर में जाता है, कितना जगह पे जाता है, कितना तरीके का पूजा पाठ करता है, किस लिए? अब देखिए, कोई भी शिव मंदिर में जाइए, कोई दुर्गा मंदिर में जाइए, आप बड़े बड़े मतलब पीठ स्थान में जाइए, किस लिए आता है? आप कालीघाट में जाइए, देखिए दक्षिणेश्वर में जाइए, व्हाई पीपल कम, डिफरेंट टाइप का चीजें कर रहा है, व्हाई? टू गेट सम मटेरियल बेनिफिट, सो इन ऑर्डर टू मेंटेन देयर एंड इंक्रीज देयर, फुलफिल देयर मटेरियल डिजायर्स, दे कम टू द डेमिगॉड्स विद नो अदर डिजायर। एक बार मैं एक मंदिर में गया था मध्य प्रदेश में, देखा कि लोग मारामारी कर चालू कर दिया लाइन में, मंदिर में आके मारामारी कर रहे हैं लाइन में, ये बोल रहा है कि ये दो ठो लाइन था, एक लाइन दूसरे लाइन के साथ मारामारी चालू कर दिया। मध्य प्रदेश का एक मंदिर में शिव जी का मंदिर था, तो वहां पर क्या है, अब बोल रहा है मेरा लाइन आगे जाएगा, वो बोल रहे हमारा लाइन आगे जाएगा। सोचिए, मेटेरियल डिजायर ही मांगने आया है अल्टीमेटली शिव जी के पास, और उसमें भी उन लोगों को देखिए एक मतलब थोड़ा वेट नहीं कर पा रहा है, उसमें भी मारामारी चालू कर दिया है। यही है मेटेरियल वर्ल्ड, एवरीवन वांट्स टू बी बॉस इन दिस मेटेरियल वर्ल्ड एंड एवरीवन वांट्स टू पुट अदर्स डाउन इन दिस मेटेरियल वर्ल्ड। दस किंग पुरंजन बीइंग अटैच्ड टू फ्रूटिव एक्टिविटीज कर्म कांडिया एज वेल एज कीथ एंड कीन and being obsessed with polluted consciousness eventually arrived at a point of not very much liked by those who are overly attached to material things. So, ye interesting hai ki aisa kyun, kya ho gaya ki people were not liking him. Let's see the purport, let's go to 12 10 4 27 12. What is the reason why he became log usko chahne nahi laga? Arrived at a point not very much liked by those who are overly attached to material things. So, iska kya meaning hai? In this verse, the word priya yoshitam and apriya are very significant. The word yoshit means woman and priya means dear or pleasing. Death is not very much welcome for those who are too attached to material enjoyment, which culminates in sex. There is an instructive story in this connection. Prabhupada ek instructive story bol raha hai. Once when a saintly person was passing on his way, he met a prince. Ek to saintly vyakti sadhu ek prince ke sath mila, raja ka beta, the son of king, and blessed him saying, my dear prince, may you live forever. Bola ki aap bahut bahut saal jeete rahe. The sage, wohi sage next met a saintly person and said to him, अच्छा वो सेज जो सेंट्री पर्सन और एक सेंट्री पर्सन से मीट किया, उसके बाद उसको वरदान क्या दिया, यू मे आइदर लिव और डाई, आप जी सकते हो या फिर मर जा सकते हो, जो तुम्हारा इच्छा, यू मे आइदर लिव और डाई, जियोगा मरोगा। इवेंचुअली द सेज मेट ए ब्रह्मचारी डिवोटी एंड ही ब्लेस्ड हिम सेइंग, और ब्रह्मचारी के साथ मीट किया, हाँ वो क्या ब्लेसिंग दिया, माय डियर डिवोटी यू मे डाई इमीडिएटली, ब्रह्मचारी को वरदान दिया, मे यू डाई इमीडिएटली। उसके बाद फाइनली ही मेट ए हंटर, हंटर से मीट किया जो हंटिंग करता है, और उसको ब्लेसिंग दिया, नाइदर लिव नॉर डाई, जियो भी मत और मरो भी मत।
द पॉइंट इज दैट, अभी मीनिंग क्या है इसका, द पॉइंट इज दैट दोज हु आर वेरी वेरी सेंसुअल एंड आर एंगेज्ड इन सेंस ग्रेटिफिकेशन डू नॉट विश टू डाई. तो प्रिंस, प्रिंस को बोला कि तुम मरो मत, क्योंकि वो मरना नहीं चाहता है. उसके पास वेल्थ है, इतना पास संपत्ति है, इसका इतना एंजॉयमेंट है. हाँ, तो वो उसको वरदान दिया कि तुम मरो ही मत, जितना जियोगे तुम खुश रहोगे. ऐसा. तो जनरली प्रिंस हैज इनफ मनी टू एंजॉय सेंसेस, देयरफॉर द ग्रेट सेज सेड दैट ही शुड लिव फॉरएवर, फॉर एज लॉन्ग एज ही लिव्ड ही कुड एंजॉय लाइफ, बट आफ्टर डेथ ही वुड गो टू हेल. इसलिए बोल रहा है कि तुम जीते रहो, ठीक है, एंजॉय करते रहो, और एंजॉय खत्म हो जाएगा तुम्हारा बहुत पिटाई होगा. Since the brahmachari devotee was leading a life of severe austerities and penances in order to promote it back to Godhead, the sage said that he should die immediately. अब brahmachari भक्त क्या कोशिश कर रहा है कि back to Godhead जाने के लिए, तो इसलिए sage बोल दिया कि immediately you die and go back to Godhead, spiritual world में चले जाओ. So that he need not continue to labor hard and could instead go back home, back to Godhead. A saintly person, अब जब सेज से मिला, वही saintly person दूसरा saintly person से मिला, तब बोला जियो वा मरो वा, either you live or you die. और during his life क्यों ऐसा वरदान दिया? Because during his life he is engaged in serving the Lord and after his death he also serves the Lord. देखिए जैसे श्रील प्रभुपाद जैसे भक्त, उन लोग के लिए जो शुद्ध भक्त है उन लोग के लिए जियो वा मरो वा. The great, the great devotees who are spreading Krishna consciousness, the great disciples in of Srila Prabhupada, we can see it in practical life. Jiva Marova, when they are alive, they are spreading Krishna consciousness. When they are not alive, they are in the spiritual world serving Krishna. Thing is the same for him. Both ways the same for him. Prabhupada used to say this very much. Since the hunter lives a very ghastly life due to killing animals, so he will go to hell when he dies. He is advised neither live nor die. So hunter ko bola neither live nor die. Kyun bola? Vardhan diya ki wo bachega to dusre ko marega, to neither live. Aur jo marega to hell mein jayega, nor die. So this is the way the saint gave blessings to the four different persons. So let us come to next verse. तो यहाँ पे जो इसका जो meaning है, not very much liked by those who are overly attached to material things. Why not very much liked? Why this point came? Because people don't like to die actually. People want to continue their material enjoyment. So therefore, it is not liked. This sense idea of old age and you know death is not liked. नेक्स्ट ओ किंग, अभी छांडव का कहानी शुरू होगा. ओ किंग, इन गंधर्व लोक देयर वाज अ किंग नेम्ड छांडव. अंडर हिम देयर आर 360 वेरी पावरफुल गंधर्व सोल्जर्स. 360 गंधर्व सोल्जर्स है इनके अंडर में, छांडव का अंडर में. हु इज छांडव? छांडव इज गंधर्व किंग. छांडव उसका नाम है. तो ये छंडभेग इस नाम में हम लोग समझ सकते हैं इसका कुछ मीनिंग है. छंडभेग नाम का, व्हाट डज दिस छंडभेग रिप्रेजेंट? छंडभेग रिप्रेजेंट्स अ ईयर एक्चुअली, एंड अंडर ए ईयर देयर आर 360 डेज. तो छंडभेग का अंडर में 360 पावरफुल गंधर्व सोल्जर्स है, वो अटैक मार रहे हैं. देखिए 2021 साल आप देखिए जो मतलब न्यू ईयर सेलिब्रेशन हुआ, अभी फिर से 2022 का न्यू ईयर सेलिब्रेशन के लिए प्लानिंग कर रहे. तो कैसे कैसे देखिए 2021 साल बीत गया. छंडभेग बहुत, ये टाइम जो है ना ये ऐसे बीत जाता है, बहुत पावरफुल है ये. नेक्स्ट ईयर आने वाला है, कैसे बीत गया. अभी देखिए वैदिक कैलेंडर में 365 नहीं है, 360 डेज होता है वैदिक कैलेंडर वाइज. ये इंग्लिश कैलेंडर में ये 5 दिन एक्स्ट्रा ये दिया है, ये वैदिक के अनुसार नहीं है. वैदिक सिस्टम के अनुसार 360 दिन होता है एक साल में. तो छंडभेग रिप्रेजेंट्स दिस. अलोंग विद छंडभेग देयर वर मेनी फीमेल गंधर्वीज एज देयर वर सोल्जर्स.
and all of them repeatedly plundered all the paraphernalia for sense enjoyment. अब देखिए 360 soldiers के साथ उसका wives भी था. अब soldiers represent day and wives represent night. तो 360 plus 360 this is 720. तो छंडवेग के अंडर में 720 soldiers था. 360 लड़का 360 लड़की हस्बैंड एंड वाइफ जोड़ा में. तो देखिए एक साल में 360 दिन होता है 12 घंटा का और 360 रात होता है 12 घंटा का. सो दीज आर गोइंग पासिंग ईयर आफ्टर ईयर इट इज पासिंग. ह्यूमन फॉर्म ऑफ लाइफ इन कलियुगा इज एक्चुअली वेरी शॉर्ट. इट इज वेरी शॉर्ट. कैसे 60 साल बीत जाता है फिर लोग मृत्यु हो जाता है. हाँ और ऐसे दिन ईयर पासेस इन दिस वे. लोग सोचता है कि अरे अभी तो बहुत टाइम है अभी तो मैं फर्स्ट ईयर में ही आया. हाँ तो अभी देखिए कोरोना में कितना टाइम बीत गया. अभी सब घर में ही 2 साल बीत गया. अभी थर्ड ईयर में चला गया सब लोग मैक्सिमम. फोर्थ ईयर हो गया पास आउट हो गया कैसे कैसे बीत गया. हाँ जूनियर होके भर्ती हुआ था कॉलेज में. हाँ कोरोना बना दिया सीनियर. हाँ 2 साल ऐसे ही बीत गया. सोचिए तो ये है छंडवेग का पावर. When King Gandharvaraj छंडवेग एंड हिज फॉलोअर्स बिगन टू प्लंडर द सिटी ऑफ पुरंजन. इसी तरीके से सिटी वो शरीर को खत्म कर देते हैं. इस तरीके से लोग सोचता है कि अरे भाई अभी जवान हूं मैं अभी तो एंजॉय करूंगा. एंजॉय करते करते वो कब वो यूथ निकल जाता है. फिर सोचता है अरे भाई क्या हो गया एंजॉय नहीं कर पा रहा मैं बीमारी आ गया है. ईयर आफ्टर ईयर कैसे बीत जाता है इतना जल्दी बीत जाता है और लोग बुढ़ापे की तरफ चले. एंड हिज फॉलोअर्स बिगन टू प्लंडर द सिटी ऑफ पुरंजन. ए स्नेक विथ 5 हुड्स बिगन टू डिफेंड द सिटी. अब देखे थे हम लोग लास्ट दिन देखे थे कि उसी वो जो वोमेन था जो जिसके साथ शादी हुआ पुरंजन का पुरंजन उसको प्रोटेक्ट कर रहा था कौन. ए फाइव हुडेड सर्पेंट That is snake. 5 मुख वाला सांप उसको प्रोटेक्ट करता है. तो 5 मुख वाला सांप को क्या रिप्रेजेंट करता है वो रिप्रेजेंट करता है 5 तरीके का प्राणवायु. प्राणवायु है पान अपान बहुत सारे 5 टर्म है मैं भूल गया वो 5 तो टर्म है. 5 प्रकार के प्राणवायु है जो ये शरीर का 9 होल्स में ये फ्लो होता रहता है. और प्राणवायु क्योंकि फ्लो हो रहा है इसलिए शरीर जीवित है. नहीं तो हर एक ईयर क्या कर रहा है. व्हाट इज ईयर्स आर डूइंग इट इज मेकिंग द बॉडी ओल्डर एंड ओल्डर प्लंडरिंग द बॉडी एक्चुअली. बट दिस प्राणवायु इज कीपिंग इट इंटैक्ट प्रोटेक्टिंग द बॉडी. द 5 हुडेड स्नेक इज प्रोटेक्टिंग द सिटी ऑफ पुरंजना. द 5 हुडेड सर्पेंट द सुपरिंटेंडेंट एंड प्रोटेक्टर ऑफ द सिटी ऑफ किंग पुरंजना फॉट विद द गंधर्वस फॉर 100 ईयर्स. जनरली 100 साल जीता है लोग एक 100 ईयर्स तक फाइट करता है. प्राणवायु 100 साल रहता है और 100 साल कलयुग का स्टार्टिंग में था अभी वो डिक्रीज कर रहा है. सिमिलरली द्वापर युग का स्टार्टिंग में 1000 साल जीता था लोग वो डिक्रीज करते करते जब द्वापर युग एंड हो गया कलयुग स्टार्ट हुआ तो 100 साल आ गए. इसी तरीके से सत्ययुग में सत्ययुग का शुरू में 100,000 साल जीता था लोग. सत्ययुग खत्म होते होते 10,000 साल हो गया वो घटता है. अब कलयुग का स्टार्टिंग में लोग 100 साल जीता था अभी कलयुग का एंड में लोग जिएगा 21 ईयर्स 21 साल. कोई 21 साल मैक्सिमम आयु हो जाएगा. कोई 21 साल जी गया तो उसके पास सब पूरा समाज का लोग आएगा. हाँ उसके पास ज्ञान लेने आएगा बहुत ही एक्सपीरियंस्ड व्यक्ति का रूप में उसके पास ज्ञान लेने आएगा लोग. मैक्सिमम आयु हो जाएगा 21 साल इस टाइप का. दैट इज द सिचुएशन इज गोइंग टू बी बिकॉज ही हैड टू फाइट विद सो मेनी सोल्जर्स ऑल ऑफ हुम वर ग्रेट वॉरियर्स. द 5 हुडेड सर्पेंट बिकम वेरी वीक. इतना फाइट करेगा. छंडवेग का 720 पूरा सैनिक है कितना फाइट करेगा. वीक हो गया वो 500 सर्पेंट. तो जवानी में ये प्राण बहुत एनर्जी रहता है. जवानी जितना जाता रहता है मिडिल एज जाता रहता है वो एनर्जी चला जाता है और बुढ़ापा में तो एनर्जी रहता ही नहीं है. लेकिन शिला प्रभुपाद को देखिए शिला प्रभुपाद का एनर्जी नहीं घटा. 70 साल में शिला प्रभुपाद चला गया वहां पे अमेरिका चला गया शिला प्रभुपाद. प्योर डिवोटी का अलग ही वो ये रहता है. इवन इफ यू सी हिज होलीनेस जयपदा का स्वामी गुरु महाराज इतना उम्र है अभी 70 से ऊपर उम्र है 75 उम्र है. और बुढ़ापे में भी कोई
एनर्जी का अभाव नहीं है, एवरी डे ही गिव्स क्लास, ऑनलाइन क्लास, इवन द डे आफ्टर ही रिकवर्ड फ्रॉम लिवर ट्रांसप्लांट एंड किडनी ट्रांसप्लांट, उसका नेक्स्ट दिन से ही क्लास चालू कर दिया, बोला कि हम क्लास देना चालू करेंगे रात में, डॉक्टर इतना मना किया, कितना कितना सेक्रेटरी आया, कितना कितना सेक्रेटरी गया, गुरु महाराज का इतना एनर्जी है, इतना ट्रैवलिंग करता है सारा दुनिया में कि जवान आदमी फेल कर जाता है, वो एरोप्लेन में ट्रैवलिंग करना, जेट लैग, ये सब चीज इतना आसानी नहीं है झेलना, लेकिन गुरु महाराज वो पैरालाइज्ड शरीर में एनर्जी जितना है वो जवान आदमी वो कैचअप नहीं कर पा रहा है, सोचिए ऐसा हालत होती है। दिस इज स्पिरिचुअल बिकॉज इज ग्रेट प्योर डिवोटी लाइक प्रभुपाद एंड हिज डिसिपल्स, दे आर नॉट इन बॉडीली प्लेटफॉर्म, दे आर रनिंग अंडर स्पिरिचुअल एनर्जी, सो इट इज नॉट कंपेरेबल विद द मटेरियल वर्ल्ड। माय डियर क्लीन प्राचीन परिषद, एट दिस टाइम द डॉटर ऑफ फॉर्मिडेबल टाइम, अभी काल कन्या का बारे में आएगा, काल कन्या तो छांडव एक तो अटैक कर दिया, अभी काल कन्या क्या है देखते। डॉटर ऑफ फॉर्मिडेबल टाइम वाज सीकिंग हर हस्बैंड थ्रू द थ्री वर्ल्ड्स, टाइम का जो लड़की है उसका नाम है काल कन्या। ऑल्दो नो वन एग्रीड टू एक्सेप्ट हर शी केम, उनको कोई शादी करना नहीं चाह रहा था, टाइम का डॉटर को जो भी शादी करेगा वो बूढ़ा हो जाएगा, कोई उनको शादी करना नहीं चाह रहा है, तो शादी करने से वो तो बुढ़ापा आ जाएगा, उसको एम्ब्रेस करने से बुढ़ापा आ जाएगा। तो डॉटर ऑफ टाइम जड़ा काल कन्या वॉज वेरी अनफॉर्चुनेट, कॉन्सिक्वेंटली शी वॉज नोन एज दुर्भागा, इल फेटेड। However, she was once pleased with a great king and became and because the king accepted her, she granted him a great benediction. लेकिन एक राजा उसको एक्सेप्ट कर लिया, उस काल कन्या को और एक राजा एक्सेप्ट कर लिया, कैसे हुआ देख सुन देखते हैं क्या बोल रहे श्रीमद् भागवत। नारद मुनि बोल रहा है, when I once came to this earth from Brahmalok, the highest planetary system, हम बताया था पॉटेड प्लैनेटरी सिस्टम है, उसमें हाईएस्ट प्लैनेटरी सिस्टम है ब्रह्मलोक, जहां पे ब्रह्मादेव ब्रह्मा जी रहता है, द हाईएस्ट प्लैनेटरी सिस्टम, द डॉटर ऑफ टाइम काल कन्या वांडरिंग ओवर द यूनिवर्स मेट मी, नारद मुनि को मीट किया, नोइंग मी टू बी एन अबाउट ब्रह्मचारी शी बिकेम लास्टिंग एंड प्रपोज दैट आई एक्सेप्ट, ब्रह्मचारी को प्रपोज किया काल कन्या, नारद मुनि को प्रपोज किया। The great says Narada continued, when I refused to accept her request, वो refuse कर दिया proposal, she became very angry at me and cast me severely, बहुत गुस्सा गया और अभिशाप दे दिया, because I refused her request, she said that I should not be able to stay in one place for a long time. तो ये जो अभिशाप दे दिया कि नारद मुनि will not be able to remain in one place for a long time, तो ये अभिशाप नारद मुनि को पहले भी दे दिया था, और एक जन कौन दिया था पता है श्रीमद् भागवतम में है, एनीवन कैन टेल, सेम अभिशाप नारद मुनि को इसके पहले भी दिया गया था, दक्ष प्रजापति दिया था, दक्ष प्रजापति का 10,000 लड़का था, बहुत सारा लड़का था उसका, उस सबको ब्रह्मचारी बना दिया था नारद मुनि, गुस्सा गया था बहुत दक्ष प्रजापति, इन लोग गृहस्थ बनाने का हम कोशिश कर रहे थे, हाँ और ब्रह्मचारी बना दिया और गुस्सा गया था, और बहुत सारा वो बहुत बड़ा कहानी है क्या हुआ था। तो अल्टीमेट यही है कि लड़का को भेजा था तपस्या करने, तपस्या करके आके वो शादी करता और बेटा प्रोड्यूस करता, तो ब्रह्मचारी बना दिया नारद मुनि, तो उसी तरीके से झमेला स्टार्ट हुआ, झगड़ा स्टार्ट हुआ उसी से, और दक्ष प्रजापति नारद मुनि को दे दिया काश। तो ये तो नारद मुनि बोला, ये तो मैं पहले ही मेरा ये काश मिला हुआ, तो इसमें क्या है। आफ्टर शी वाज डिसअपॉइंटेड बाय मी With my permission, she approached the king of the Yamunas, Jabun Raj, who asked, pass gaya, whose name was Bhoy or Fear, and she accepted him as her husband. Approaching the king of the Yamunas, Kal Kanya addressed him as great hero, saying, my dear sir, you are the best of the untouchables. I am in love with you and I want you as my husband. I know that no one is baffled if he makes friends with you. तो ये जबनराज एक्चुअली कौन है? This is the personification of fear, जमराज,
तो जमराज का वाइफ है हो गया ये कालकन्या। जमराज फियर पर्सनिफाइड, जमराज इज फियर पर्सनिफाइड, भय पर्सनिफाइड। भय का शादी हुआ किसके साथ? कालकन्या का, जो ओल्ड एज, कालकन्या रिप्रेजेंट्स ओल्ड एज और टाइम। तो जब जब बुढ़ापा आता है लोग बहुत भय हो जाता है, लोग बुढ़ापा से डरता है, कोई बुढ़ापा नहीं चाहता है, इट्स अ फियरफुल सिचुएशन। तो बुढ़ापा आता है तो किसका भय आता है? फियर ऑफ डेथ। दैट दैट पर्सनिफिकेशन ऑफ फियर ऑफ डेथ इज हुम? जमराज। यमराज का डर सताता रहता है। तो यमराज का वाइफ हो गया कालकन्या, यवनराज इसको बोल, अभी यवनराज का रूप में इसको दिखा गया है, बाद में आएगा कि वो यमराज ही है। One who does not give charity according to the customs or injunctions of the scriptures and does not accept charity in that way are considered to be in the mode of ignorance. Such person follow the path of the foolish. Surely they must lament at the end. शास्त्र के अनुसार जो चैरिटी नहीं देता है वो कष्ट पाएगा लास्ट में जाके। जो धन दौलत इतना कमा रहा है भगवान का सेवा में ना देके सिर्फ और सिर्फ अपने ही एंजॉयमेंट में जो बिता रहा है, अंत में उसका सब हिसाब हो जाता है। कालकन्या कंटिन्यूड, ओ जेंटल वन, आई एम नाउ प्रेजेंट बिफोर यू टू सर्व यू, प्लीज एक्सेप्ट मी एंड दैट शो द मर्सी। ऐसे कालकन्या का विवाह हो गया जवनराज के साथ। अभी जवनराज क्या बोल रहे हैं देखिए। The king of the Yavanas replied, after much consideration, I have arrived at a husband for you. Actually, as far as everyone is concerned, you are inauspicious and mischievous. Janta tha, Yavanraj, that is Yamraj, janta tha ki ye kalkanya mischievous, achha nahi hai. Phir bhi accept kiya wife ka roop mein. Since no one likes you, how can anyone accept you as his wife? So, king of the Yavanas continued, Here is my brother, अभी और एक कैरेक्टर आया है, उनका नाम है प्रज्वर, प्रज्वर। ये कौन है? यवनराज का भाई, यमराज का भाई है प्रज्वर। यमराज कौन है या फिर यवनराज, यहाँ पे जो बोला गया पर्सनिफिकेशन ऑफ फियर, उनका भाई है प्रज्वर। I now accept you as my sister. Oh, okay, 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 okay. No. जमराज और यवनराज didn't accept कालकन्या as wife, but accepted her as his sister. This is difference. So जो wrong that wife नहीं है, sister का रूप में accept किया। I shall employ both of you as well as my dangerous soldiers to act imperceptibly within this world. तो यवनराज का sister हो गया कौन? ये कालकन्या, और भाई हो गया कौन? प्रज्वर। तो प्रज्वर किस चीज को रिप्रेजेंट करता है? प्रज्वर रिप्रेजेंट्स फीवर एट द टाइम ऑफ डेथ। किसी का भी 107 डिग्री फीवर हो जाता है तो उसका वो मरण ज्वर बोला जाता है उसको। द फायर, द फीवर ऑफ डेथ, किसी का मृत्यु का टाइम पे 107 डिग्री फीवर आता है उसको। और फीवर कैसे उठता है? आस्ते आस्ते उठता है, गले की तरफ उठता है और थोड़ा जाता है इस तरीके से। फीवर जब उसको सांस रुकने लगता है, गले का तरफ फीवर उठ जाता है 107। गर्मी, इट्स जस्ट लाइक अ वेरी ग्रेट हीट इज देयर इन द नेक, आस्ते आस्ते उठता है और इस तरीके से वो लास्ट में मर जाता है। 107 डिग्रीज सेंटीग्रेड, दिस इज द मरणज्वर। ये प्रज्वर रिप्रेजेंट्स द, ये जो भाई है यमराज का, ये प्रज्वर रिप्रेजेंट्स दिस मरणज्वर, द फीवर एट द टाइम ऑफ डेथ। और डेथ के टाइम पे ये भय भी है, भाई भी आ गया है, कालकन्या ओल्ड एज भी आ गया है, खत्म हो गया टाइम लाइफ का। हाँ, और उधर 107 डिग्री का सेंटीग्रेड भी आ गया, अब बस अभी निकलने वाला है। तो अभी नेक्स्ट क्या हुआ देखते हैं, लास्ट चैप्टर में आ गए हैं, यहीं पे इस चैप्टर में ये कहानी खत्म होगा। पुरंजन बिकम्स ए वुमन इन द नेक्स्ट लाइफ, हाउ इट हैपेंस, व्हाट हैपेंस आफ्टर बिकमिंग वुमन। ओ ग्रेट नारदा, My dear King Prachin Parishad, after the king of the Yavanas, whose name is fear itself, as well as Prajwara, Kalkanya and his soldiers began to travel all over the world. ये प्रज्वर, ये यवनराज और कालकन्या तीनों मिलके अटैक किया किसको? पुरंजन का शहर को अटैक किया। That means लास्ट में शरीर को तीन चीज मिलके अटैक कर देता है। क्या क्या तीन चीज? एक है ओल्ड एज, काल टाइम खत्म हो गया,
एक है फीवर 107 डिग्री फीवर, ओल्ड एज, हाँ ओल्ड एज एक तो हुआ, टाइम खत्म हो गया ना, खत्म होने वाला टाइम, समय अटैक कर दिया, 107 डिग्री फीवर प्रज्वर वो भी अटैक कर दिया, भाई। और भय वो भी यमराज का डर, इन्हें बहुत फियरफुल सिचुएशन हो जाता है, कोई मेटेरियलिस्टिक लोग जब डेथ होता है बहुत फियरफुल सिचुएशन होता है। प्रभुपाद कंपेयर्स द डेथ ऑफ ए मेटेरियलिस्टिक पर्सन एंड द डेथ ऑफ ए डिवोटी इन ए वेरी नाइस एग्जाम्पल। कोई अगर बिल्ली जब चूहा को अपना मुंह में लेता है, चूहा कितना डरा हुआ रहता है, दैट इज रिप्रेजेंट्स द डेथ ऑफ ए मेटेरियलिस्टिक पर्सन। और वही बिल्ली जब अपना बच्चा को मुंह में लेता है, बच्चा फियरफुल नहीं रहता। सिमिलरली ए डिवोटी व्हेन ही डाइज इज नॉट फियरफुल, लेकिन कोई जब मेटेरियलिस्टिक मरता है तो बहुत ज्यादा डर जाता है। जैसे कि मान लीजिए चूहा जब बिल्ली के मुंह में आ जाता है, दिस इज द डिफरेंस। डिवोटी नोज दैट ही विल गो बैक टू कृष्णा आफ्टर डेथ ऑफ दिस मेटेरियल बॉडी। सो दिस इज द वे। When Kalkanya, the daughter of time, attacked the body, the dangerous soldiers of the kings of the Yavanas entered the city through different gates. They began to give severe trouble to all the citizens. Let us see the purport of this verse. Iska purport mein thoda jante hain. 4:28-4. Let me search out. कैसे ट्रैवल देता है, तो हम लोग को डीप में जाना चाहिए। बॉडी हैज नाइन गेट्स, प्रभुपाद इज राइटिंग इन पार्ट वन, बॉडी हैज नाइन गेट्स, टू आईज, टू नॉस्ट्रिल्स, टू इयर्स, माउथ, रेक्टम एंड जेनिटल्स। व्हेन वन इज हैरेस्ड बाय द इनवैलिडिटी ऑफ ओल्ड एज, वेरियस डिजीजेस मैनिफेस्ट एट द गेट्स ऑफ द बॉडी। ओ देखिए ये क्यों इधर पे बोला गया है कि देखिए The king of the Yavanas entered the city through different gates. ज्यादातर problem ये गेट का थ्रू ही होता है, ठीक ठाक से मलमूत्र त्याग नहीं पा रहा है, रेक्टम में प्रॉब्लम हो गया, एनस में प्रॉब्लम हो गया, आंख में प्रॉब्लम हो गया, कान में सुनाई नहीं दे रहा है, दांत टूट गया है, खा नहीं पा रहा है, नाक में ठीक ठाक से फेफड़ा काम नहीं कर रहा, निश्वास सांस नहीं ले पा रहा है तगड़ा तरीके से, गेट्स में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। और प्रभुपाद इस फर्दर राइटिंग, फॉर एग्जांपल द आईज बिकम सो वीक सो डिम दैट वन रिक्वायर्स स्पेक्टेकल्स एंड द इयर्स बिकम टू वीक टू हियर डायरेक्टली एंड देयरफॉर वन रिक्वायर्स हियरिंग एड्स। देखिए बूढ़ा हो जाता है तो हियरिंग एड लगता है कि नहीं लगता है। The nostrils are blocked by mucus. Death ka time pe nostril block ho jata hai mucus se. And one has to accept and one has to always sniff a medicinal bottle containing ammonia. Similarly, the mouth, too weak to chew, requires false teeth. False teeth lagana padta hai. The rectum, jahan se paikhana nikalta hai, the rectum also gives trouble. Evacuation process becomes difficult. Jo main bol raha tha na, wahi bol raha hai Prabhupada dekhiye. Sometimes one has to take enemas and sometimes use a surgical nozzle to accelerate the passing of urine. और जहाँ पे जो जो anus anus है जो वहाँ से urine ठीक से नहीं निकलता है, वो surgical nozzle घुसाना पड़ता है, catheter लगाना पड़ता है वहाँ पे। In this way the city of Puranjana was attacked at various gates by the soldiers. और मृत्यु के time पे gates का through ही तो डिफरेंट चीजें घुसाया जाता है हॉस्पिटल में जब कोई भर्ती होता है। इन दिस वे द सिटी ऑफ पुरंजन वाज अटैक्ड बाय वेरियस गेट्स बाय द सोल्जर्स। दैट इन ओल्ड एज ऑल द गेट्स ऑफ द बॉडी आर ब्लॉक्ड बाय सो मेनी डिजीजेस एंड वन हैज टू टेक हेल्प फ्रॉम सो मेनी मेडिसिंस एंड सर्जिकल अप्लायंसेस। सर्जिकल अप्लायंसेस आर अप्लाइड व्हेन वन गेट्स एडमिटेड, राइट? सो प्रभुपाद इज टेलिंग दिस। सो दिस इज द मीनिंग, we are going through some deep aspects in certain few verses. Prabhupada is giving so wonderful purports. Prabhupada ka book padhne ka dekhiye maza hi kuch aur hai. When the city was thus endangered by the soldiers of Kalkanya, King Puranjan, being overly absorbed in affection for his family, was placed in difficulty by the attack of Jabanraj and Kalkanya. Isme bhi bahut khatarnak purport dega Prabhupada ji. Dekhiye isko hi padhte hain.
very interesting purpose. When we refer to the body, we include the external gross body and with various limbs as well as mind, intelligence, palsy. In old age, these all become weak and they are attacked by different diseases. The proprietor of the body, the living soul, becomes very sad at not being able to use the field of activities properly. बहुत दुखित हो जाता है कि वो ठीक तरीके से उसको senses को utilize नहीं कर पा रहा है. Is regarding Prabhupada is giving a very very nice example in another place. तो लोग सोचता है एक चीज, लोग सोचता है कि बुढ़ापा हो जाएगा किसी का तो उसका sex desire घट जाता है. लेकिन ये गलत सोच है. बुढ़ापा जब हो जाता है वो सेक्स कर नहीं पाता है. अभी वेस्टर्न कंट्री में तो बंदर का सेक्स ऑर्गन लगाता है, लेकिन डिजायर कुछ घटता नहीं है. इसके बारे में अकबर का एग्जांपल दिया प्रभुपाद. बीरबल, अकबर बोला बीरबल को कि अकबर बोला बीरबल, तुमको पता है कि लोग जब बूढ़ा हो जाता है ना तो उसका सेक्स डिजायर घट जाता है. बीरबल बोला आप गलत बोल रहे हैं, ये आपका गलत फहमी है. तो अकबर बोला क्या बात कर रहे हो, मैं गलत फहमी बोल रहा हूं? तुम हमको प्रमाण करो, अगर नहीं प्रमाण कर पाया तुम्हारा गला काट देंगे हम. तो अकबर बोला कि ठीक है, सॉरी बीरबल बोला कि ठीक है, आपको मैं प्रमाण करके दिखा दूंगा. तो कुछ दिन के बाद अकबर बीरबल अकबर को बोला कि महाशय आप चलिए मेरे साथ, एक बूढ़ा आदमी वो मृत्यु का सैया में है. तो अकबर बोला ठीक है हम चलेंगे तुम्हारे साथ, वो बूढ़ा आदमी मृत्यु का सैया में है, उसको देखने चलेंगे हम, क्या दिक्कत है इसमें. लेकिन बीरबल एक चीज बोला कि अकबर मेरे महाशय, आपको आपका जो यंग लड़की है उसको लेके जाना होगा. अकबर बोला क्यों, मैं अपने यंग लड़की को क्यों लेके जाऊं? तो बीरबल बोला आप मेरे को प्रूफ करने बोले थे कि ओल्ड एज हो जाता है तो लोगों का जो सेक्स डिजायर सेम रहता है, घटता नहीं है. ये प्रमाण करने के लिए मैं ये आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप आपका जो यंग लड़की है उसको भी लेके चलिए. वो एक बूढ़ा आदमी है, वहां पे मरने वाला है, 7 दिन में उसका मृत्यु हो जाएगा, तो उसको हम लोग देखने जाएंगे, आप और हम सामने रहेंगे, आपका लड़की को थोड़ा डिस्टेंस पे रखिएगा. ठीक है, अकबर मान गया कि ठीक है, तुम प्रमाण करना है तुमको, नहीं प्रमाण कर पाया. हाँ, अकबर बोला कि मैं जानता हूँ ओल्ड एज में सेक्स डिजायर घट जाता है. बीरबल बोला नहीं, सेम रहता है डिजायर. बीरबल को रिमाइंड करते नहीं प्रमाण कर पाया, तुम्हारा गला काट दिया. तो फिर लेके गया बूढ़ा औरत, सॉरी बूढ़ा आदमी सैया पे सोया हुआ है, और अकबर और बीरबल आया उसके सामने, खड़ा है, उसको पूछ रहा है, पूछताछ कर रहा है, कैसा चल रहा है तुम्हारा ट्रीटमेंट, कैसा चल रहा है. और अकबर का लड़की को थोड़ा डिस्टेंस में खड़ा कर दिया, और अकबर और बीरबल देख रहा है कि अरे बूढ़ा आदमी वो मरने वाला है 7 दिन में, लेकिन उसका नजर उस लड़की का तरफ जा रहा है, आंख उस लड़की का तरफ चल जा रहा है, छिप छिप के इधर उधर आंख उसका तरफ भटक रहा है लड़की का तरफ. अकबर समझ गया, बोला ठीक है बीरबल, मान गया तुमको, तुम सही बोला था. कोई बूढ़ा भी हो जाता है ना, मृत्यु का भी टाइम आ जाता है ना, फिर भी सेक्स डिजायर घटता नहीं है, वो कर नहीं पाता है वो चीज. हाँ, उसके लिए बहुत फ्रस्ट्रेशन होता है, उसको सेंसेस को ठीक से यूटिलाइज, जबरदस्त तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पाता है, उसके लिए बहुत दुख होता है. व्हेन किंग पुरंजना वाज इंप्रेस्ड बाय कालकन्या, ही ग्रेजुअली लॉस्ट ऑल हिज ब्यूटी. हैविंग बीन टू मच एडिक्टेड टू सेक्स, ही बिकेम पुअर, वेरी पुअर इन इंटेलिजेंस एंड लॉस्ट ऑल हिज ऑपुलेंस. Being bereft of all possessions, he was conquered forcibly by the Gandharvas and the Yavanas. Kalkanya embraced कर लिया, मतलब उसका बुढ़ापा आ गया, सब ब्यूटी चला गया. कितना कितने महान सब मतलब हीरोइंस, हाँ बुढ़ापा हो जाता है तो सब ब्यूटी चला जाता है. बॉलीवुड टॉलीवुड का
वो कौन था उसका, उत्तम कुमार का, सुचित्रा सेन ना, उत्तम कुमार के साथ जो ये कर रहा, सुचित्रा सेन ना ये, हाँ सुचित्रा सेन ना, सुचित्रा सेन, ममता बनर्जी उसको कितना अवार्ड देने का कोशिश किया, हाँ लेकिन वो पिछले 25 साल से घर से नहीं निकला है। क्यों अब ना वो तो फेमस है ना, नहीं, क्यों नहीं निकला? वो तो उसका बुढ़ापा आ गया है, दिखने में उतना अच्छा नहीं है, उत्तम कुमार का टाइम में जैसे दिखता सर ड्यूटी था, अभी नहीं, और 25 साल से घर फास्ट से अवे, फास्ट नहीं अवे, है। ओ ये वही तो फर्स्ट वो, अच्छा, मार भी गया। तो देखिए वो 25 साल ममता बनर्जी उसको बाहर निकल के अवार्ड देना चाहता था बहुत सारा, निकला ही नहीं घर से, लास्ट का 30 साल निकला ही नहीं घर से, ऑल ब्यूटी गॉन ओल्ड एज। तो इस तरीके से पुरंजन का मृत्यु हो गया, जब काल कन्या यवन राज और ये प्रज्वर जब अटैक किया तो ये पुरंजन का मृत्यु हो गया। कितना फाइट करेगा वो, प्राण वायु कितना फाइट करेगा, उसको तो लिमिटेशन ना। तो इसमें ये चीज दिया गया है, बहुत डिस्क्रिप्शन इसमें दिया गया है कैसे कैसे धीरे धीरे उसका मृत्यु आ गया। किंग पुरंजन, मैं कुछ श्लोक स्किप किया, किंग पुरंजन देन बिगन टू थिंक ऑफ हिज डॉटर सॉन्स ग्रैंड सॉन्स डॉटर इन लॉ सॉन इन लॉ सर्वेंट्स एंड अदर एसोसिएट्स एज वेल एज हिज हाउस और पैराफर्नेलिया एंड हिज लिटिल एक्युमुलेशन ऑफ वेल्थ। ओह दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, लेट्स सी द पार्ट 16 में जाते हैं, क्या होता है मृत्यु के टाइम, क्या सोच आता है। डेफिनेटली प्रभुपाद गिव सम ग्रेट इनसाइट इनटू इट। प्रभुपाद इज राइटिंग इन हिज पार्ट, it is not infrequent for a person overly attached to material body to request a physician to prolong his life at least for some time. If the so-called scientific physician is able to prolong one's life for a few minutes through the use of oxygen and other medicines, he thinks that he is very successful in his attempts, although ultimately the patient will die. This is called struggle for existence. उत्तम कुमार रिक्वेस्ट किया था फिजिशियन को कि मेरे को और एक दिन जीने का आप ऐसा मेडिकल ट्रीटमेंट कर दीजिए कि मैं और एक दिन जी पाऊ, डॉक्टर रिफ्यूज कर दिया। उत्तम कुमार इज एक्चुअली द मोस्ट फेमस एक्टर इन बंगाल, वेस्ट बंगाल का सबसे फेमस ऑल टाइम, वेस्ट बंगाल का अमिताभ बच्चन, बहुत साल पहले मर गया वो। रिक्वेस्ट किया था कि उसका तो उतना उम्र नहीं हुआ था, तो उसको रिक्वेस्ट किया था डॉक्टर को कि और एक दिन जीने के लिए दे दीजिए। डॉक्टर बोला और एक दिन तो क्या, मैं 1 घंटा और दे नहीं सकता। दैट्स व्हाट प्रभुपाद इज राइटिंग दिस। सो नेक्स्ट पेज, नेक्स्ट नेक्स्ट श्लोक, किंग पुरंजन वाज ओवरली अटैच्ड टू हिज फैमिली एंड द कॉन्सेप्शंस ऑफ आई एंड माइंड, बिकॉज ही वाज ओवरली अट्रैक्टेड टू हिज वाइफ, ही वाज ऑलरेडी क्वाइट पॉवर्टी स्ट्रिकन एट द टाइम ऑफ सेपरेशन, ही बिकेम वेरी सॉरी। Alas, my wife is encumbered by so many children. When I pass from this body, how will she be able to maintain all these family members? Alas, she will be greatly harassed by thoughts of family maintenance. बहुत चिंता होने लगा उसको वाइफ के बारे में, हाँ कैसे मेंटेन करेगा, क्या होगा। हाँ therefore at the time of death वही चीज याद में आता है जो इसके बारे में अटैचमेंट है। अटैचमेंट जिस चीज में सबसे ज्यादा होगा, सारा जीवन वाइफ के प्रति तो अटैच था ना पुरंजन। वाइफ हम लोग पहले देखे थे, कल पिछले दिन देखे थे कि जब वाइफ खाता है वो खाता है, जब वाइफ सोता है वो सोता था, सारा जीवन तो वही उसी का पीछे सबसे ज्यादा अटैचमेंट का वही था। तो वही उसका मृत्यु के टाइम याद आया, तो मृत्यु के टाइम भी सब कुछ याद आएगा, पूरा जिंदगी में क्या क्या किए है सब याद आएगा, लेकिन सबसे ज्यादा अटैचमेंट जिस चीज के प्रति है वो याद आएगा और उसके अनुसार नेक्स्ट लाइफ मिलेगा। किसी को मान लीजिए कि मांस खाने का बहुत अटैचमेंट है, मांस खाने का बहुत अटैचमेंट है, तो वो अटैचमेंट वो याद आएगा नेक्स्ट लाइफ में, उसको टाइगर का शरीर मिलेगा मांस खाना। तो ये इस तरीके से यम यम वापि स्मरम भावम त्याजति अंते कले वरम तम तम एवैति कौन्तेया सदा तत् भाव भासता। एज वन थिंग्स ही विल गेट द नेक्स्ट बॉडी अकॉर्डिंगली। और जो सारा जीवन भक्ति प्रैक्टिस किया है, चैंटिंग किया है, उसके अटैचमेंट आ जाएगा किसका ऊपर, हरे कृष्ण महामंत्र के ऊपर अटैचमेंट।
अटैचमेंट आ जाए, वो याद आएगा तो वो स्पिरिचुअल वर्ल्ड बैक टू कृष्णा, नो मोर टेकिंग दिस मटेरियल सफरिंग, नो मोर लुकिंग बैक इन दिस डेंजरस मटेरियल वर्ल्ड। लाइफ लॉन्ग भक्ति प्रैक्टिस कर रहे हैं हम लोग, ये एक दिन का खेल नहीं है, T20 गेम नहीं है, T20 का जमाना आ गया है, एक दिन का खेल नहीं है, लाइफ लॉन्ग का खेल है, ये बहुत लंबा, ये मैराथन रेस है भक्ति का लाइफ। When Yavanas were taking King Puranjan away to their place, binding him like an animal, the king greatly aggrieved. While they lamented, they were forced to go along with him. Let's see the purport of 23. बहुत सारा बीच बीच में स्किप भी कर रहा हूँ। 23 में क्या अब लेके जा रहा है उसको, इसमें पड़ देगा या जो मैं सोचा था वही पड़ दिया। When Yamraj and his assistants take a living entity away to the place of judgment, the life, air and desires being followers of the living entity also go with him. देखिए इसका मीनिंग समझा दिया। तो यमदूत जब लेने आता है ना, तो हमारे जो इस्कॉन के एक भक्त है उसका नाम है श्रीवास प्रभु, तो वो 5-6 साल पहले काफी आता था, ये में कलकत्ता में आता था, श्रीवास प्रभु, ही इज फ्रॉम अफ्रीका एक्चुअली, ही इज डिसाइपल ऑफ हिज होलीनेस भक्ति तीर्थ स्वामी महाराज, भक्ति तीर्थ स्वामी महाराज डिसाइपल ऑफ शिला प्रभुपाद, अफ्रीकन, सो अफ्रीका में प्रचार करता है श्रीवास प्रभु। तो श्रीवास प्रभु जब आता था तो उनका लाइफ का कहानी है कि एक दिन ये श्रीवास प्रभु इतना ज्यादा दारू पिया हुआ था जब यंग था, अफ्रीका बहुत ज्यादा दारू पिया हुआ था एक दिन, और दारू पी के एकदम इतना उस दिन ज्यादा पी लिया था, इतना ज्यादा पी लिया था कि वो ऑलमोस्ट मृत्यु का नजदीक चला गया, और वो देखा यमराज आ गया, यमदूत आ गया लेने उसको। फिर क्या हुआ, समाव और द आदर क्या हुआ कि वो यमदूत चला गया। नेक्स्ट दिन श्रीवास प्रभु इसमें निकला, घर से जब निकला तब इस्कॉन का बुक डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा था, रास्ता में प्रभुपाद का बुक डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा था, तो प्रभुपाद का एक बुक है उसका नाम है सेकंड चांस। हाउ मेनी ऑफ यू हैव रेड दिस बुक सेकंड चांस, प्लीज रेज योर हैंड। सेकंड चांस बुक कौन कौन पढ़ा है? एक जन नहीं पढ़ा है, मोहित प्रभु ही पढ़ा है, दूसरा कोई नहीं पढ़ा है। अच्छा ठीक है, तो सेकेंड चांस बुक वो अजामिल का कहानी है। अजामिल को भी कौन लेके आने लेके गया था, लेके जाने के लिए आया था जमदूत, जमदूत। लास्ट ईयर हम लोग दिसंबर महीने में हम लोग नाटक किए थे, जमराज, हम जमराज बने थे, जमदूत बना था है, सोमू से जमदूत बना था ना, कौन बना था जमदूत? हाँ हमारा सुतन को बना था जमदूत, पता नहीं सुतन को है कि मीटिंग में, पता नहीं, जमदूत बना था। तो हाँ, तो ये जमदूत लेने के लिए आया था, किनको? अजामिल को। तो उसी का रिलेटेड भागवतम का ही है ये, तो उसी का चीज का दिया हुआ है उस बुक में, सेकंड चांस बुक। अब बुक डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा था और श्रीवास प्रभु आया और देखा कि उस सेकंड चांस बुक का फ्रंट कवर में जमदूत का पिक्चर है, जमदूत इज टेकिंग द हैज कम टू टेक अजामिल, अजामिल पापी को लेने आया है जमदूत। तो श्रीवास प्रभु उस देख के उसको कि अरे इसको मैं कल रात को देखा था, इस जमदूत को, आई सॉ दिस पीपल, हु आर दिस पीपल, आई वांट टू टेक दिस बुक, हु आर दे, दे केम टू मी लास्ट नाइट, आई वाज इन ड्रिंकिंग कंडीशन लास्ट नाइट एंड आई वाज अबाउट टू डाई, दिस पीपल केम, दे वर वेरी वेरी फेरोशियस, आई वांट टू टेक दिस बुक। और वो बुक लिया और भक्त बन गया, बुक पढ़ के भक्त बन गया, एकदम दुनिया में ट्रैवल कर रहा है। ऐसे उसको लिखा था कि उसको नेक्स्ट दिन में प्रभुपाद का बुक मिलेगा, इसलिए वो जमदूत लेके नहीं गया, उसको भगवान बचा दिया उसको, नहीं तो पक्का उसका जमदूत लेके नहीं जाना।
जमदूत जब लेके जाते हैं, कहां पे लेके जाते हैं? यमराज के कोर्ट। यमराज के कोर्ट का लोकेशन क्या है, कहां पर है इस यूनिवर्स में? यमराज का वो यमलोक कहां पे है? वो पाताल लोक के नीचे है यमलोक, ये भूलोक का नीचे है। अतल वितल सुतल तलातल महातल रसातल पाताल, सात लोक है। पाताल का नीचे है यमलोक, यमपुरी, वहां पे पितृलोक बोला जाता है उसको। यहाँ पे यमराज है मास्टर, वहां पे उसका कोर्ट है और वहां पे यमराज बैठा हुआ है। उसका उसका जो सर्वेंट सेक्रेटरी है यमराज का, उसका नाम है चित्रगुप्त। यमराज का सेक्रेटरी है चित्रगुप्त। चित्रगुप्त का नाम कैसे चित्रगुप्त आया? ये जो ये भागवतम में जितना भी नाम है ना, इसका मीनिंग है छंड वेग, हाँ, ये काल कन्या, सब मीनिंग के साथ नाम आता है। चित्रगुप्त, चित्र और गुप्त, चित्र मतलब फोटो, गुप्त मतलब गोपन, मतलब सीक्रेट, सीक्रेट फोटोग्राफर। ये यमराज का जो सेक्रेटरी है चित्रगुप्त, उसका 14 को कैमरा है, 14 को कैमरा है उसके पास, और 1400 कैमरा से वो सब सब मनुष्य का सब पूरा एक्टिविटी पूरा नोट डाउन करता है, और हर एक मनुष्य का पूरा एक्टिविटी उसका सुपर कंप्यूटर में पूरा स्टोर है। जब जमदूत लेके आता है एक मनुष्य को, हाँ, पकड़ के लाता है, कैसे पकड़ता है वो? इससे पकड़ता है, वो चाबुक, क्या बोलते हैं उसको हिंदी में, क्या बोलते हैं चाबुक? हाँ, चाबुक ही बोलते हैं ना, चाबुक से पकड़ के लाता है पूरा एकदम। हाँ, उनका कुत्ता भी रहता है जमदूत के साथ, भयंकर एक कुत्ता रहता है, बहुत भौंकता है। तो वो लेके आता है यमराज के पास, यमराज बोलता है चित्रगुप्त को, इसका अकाउंट निकालो। हाँ, और चित्रगुप्त उसका सुपर कंप्यूटर में देखता है, खटाखट करके टाइप करता है, उसका पूरा उसका अकाउंट आ जाता है। तो चित्रगुप्त निकालता है, हाँ, और बोलता है, यमराज बोलता है, कुछ अच्छा काम किया? क्या किया पूरा जिंदगी में? वो पूरा गड़बड़ किया है, ये ऐसे ऐसे, क्या गड़बड़ किया? ऐसे ऐसे गड़बड़ किया, डिफरेंट टाइप के गड़बड़ी के लिए डिफरेंट टाइप ऑफ हेल्स बना हुआ है, उस टाइप के हेल्स में भेज देता है। उसका डिस्क्रिप्शन पूरा भागवतम का 5वां स्कंद में दिया हुआ है, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं नहीं जा रहा हूँ, लेकिन इस रिलेटेड एक कहानी मेरे को याद आया इसलिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है? बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, ऐसे ही रियलिटी में हुआ है, तो शास्त्रों में है ये। क्या हुआ कि यमराज एक आदमी को पकड़ के लेके आया, यमदूत, हाँ, उस आदमी को लेके आया। यमराज बोला, देखो इसका अकाउंट निकालो चित्रगुप्त। फटाक से चित्रगुप्त टाइप टाइप किया, पूरा अकाउंट निकल गया। यमराज पूछा कि क्या है, कुछ अच्छा काम किया है जिंदगी में? हाँ, चित्रगुप्त बोल रहा है कि कुछ अच्छा काम नहीं किया है, सिर्फ एक ही अच्छा काम किया है, एक ही जो अच्छा काम किया है, बाद बाकी सब पाप किया है। अब यमराज बोल रहा है, क्या अच्छा काम किया है वो एक तो? चित्रगुप्त बोला कि ये जो व्यक्ति, ये गार्डनर था, ये गार्डनर था, गार्डनिंग करता था, गार्डनिंग करने में बड़ा कैंची होता है ना, उसे काटता है गार्डनिंग करने के लिए, फूल को काटता है, साइज करता है, हाँ, थोड़ा फूल का पेड़ को साइज करता है, क्या बोलते हैं उसको, कैंची को, बड़ा होता है ना, कैंची होता है, हाँ। तो गार्डनिंग करते करते क्या हुआ, ऐसे तो बहुत बड़ा पापी है ये, वो गड़बड़ लाइफ लीड किया है, ठीक है, लेकिन एक बार क्या हुआ, वो गार्डनिंग करते करते एक तो फूल का गाछ, एक तो फूल का पौधा था, गुलाब फूल का पौधा था, रास्ता का बगल में था वो, और रास्ता से प्रोसेशन जा रहा था, रास्ता से प्रोसेशन क्या जा रहा था, प्रोसेशन भगवान को माथा में लेके, हाँ, भगवान का विग्रह को माथा में लेके हरे कृष्ण करते हुए प्रोसेशन जा रहा था, और कीर्तन करते करते लोग जा रहा था, भक्त लोग जा रहा था। तो ये गार्डनिंग कर रहा था, तो सडनली क्या हुआ, एक तो फूल को काटा, थोड़ा जोर से काट दिया था, वो फूल जाके वो थ्रो एयर में, ये होके भगवान के चरण में जाके गिरा। तो ये ही बस एक ही तो अच्छा काम किया है पूरा जिंदगी, वो अपने मन से नहीं किया था, भगवान के चरण में फूल देना है, हाँ, वो गार्डनिंग कर रहा था, जोर से किया, एक तो फूल छिटक गया, भगवान का प्रोसेसिंग में जा रहा था, भगवान के पैर में गिर गया, बस एक ही तो अच्छा काम किया, बात बाकी सब बेकार काम, सब उल्टा पुल्टा काम किया है। यमराज बोला, ठीक है, ये अच्छा काम, स्पिरिचुअल एक्टिविटी हो गया, अनोइंगली स्पिरिचुअल एक्टिविटी कर दिया, भगवान को फूल अर्पण कर दिया, इसके लिए इसको पूछना पड़ेगा। तो उसको पूछा यमराज कि आप क्या चाहते हैं, अब पहले ये जो आप भगवान का भक्ति का किए, इसका अच्छा रिजल्ट चाहते हैं, ये जो पुण्य काम किए भगवान का,
चरण में वो ना जानते हुए कर दिया। इसका अच्छा रिजल्ट पहले चाहते हैं या फिर जितना गड़बड़ काम की उसका रिजल्ट पहले चाहते हैं? तो जो व्यक्ति था वो व्यक्ति बोला कि यमराज ये ऑप्शन दिया और एक ऑप्शन दिया उसको कि तुम चूंकि एक अच्छा काम कर दिए हो मैं तुमको एक बेनिडिक्शन देता हूं, तुम कोई भी मेरे से वरदान मांगो मैं दे दूंगा, कोई भी वरदान मांगो मैं दे दूंगा। एक तो तुम अच्छा काम किया है, ये ना जानते हुए बड़ा काम हो गया है, भगवान का रिलेटेड काम हो गया, तो तुमको मैं एक मौका दे रहा हूं, जो तुम चाहता है एक तो तुम अपना डिजायर बोलो वो तुमको फुलफिल कर दूंगा, तुम एक तो कुछ भी मांगो मैं दे दूंगा। तो वो व्यक्ति बोला कि मेरे को उस गार्डन में लेके चलिए फिर से। तो फिर हाँ फिर क्या हुआ, यमराज यमदूत लोग लेके गया उसको उस गार्डन में, और वो सोचा कि मन से कि एक तो फ्लावर वो भी बिना सोचे समझे भगवान के चरण में चल गया तो मेरे को इतना ऑप्शन दे रहा है यमराज, तो मैं गार्डन में जाऊंगा और सब फ्लावर को तोड़ के भगवान का नाम लेके एकदम मतलब हवा में मैं भगवान को ऑफर कर दूंगा, और वही वो कर दिया। और यमराज बोल रहे जा ये तो फिर ये इसको तो मैं इधर पे ला ही नहीं सकता, वो इतना वो कर दिया भगवान का भक्ति का काम कर दिया है, इसको मनुष्य जन्म में भक्त का घर में जन्म दिया और फिर वो भगवान का भक्ति किया और फिर भगवान धाम में चला गया। ऐसा है महिमा भगवान का सेवा करने का, जो हरे कृष्ण महामंत्र चैंटिंग कर रहा है सब लोग, तो ये कोई ऑर्डिनरी एक्टिविटी नहीं है, तो इसका स्पिरिचुअल सिग्निफिकेंस कंप्लीटली स्पिरिचुअल एक्टिविटी है। सो इमेजिन व्हाट इज कॉल्ड अ सर्विस टू कृष्णा, हाउ पावरफुल इट इज। व्हेन किंग पुरंजना वाज ड्रैग्ड विद ग्रेट फोर्स बाय द पावर ऑफ यवन आउट ऑफ हिज ग्रॉस इग्नोरेंस ही स्टिल कुड नॉट रिमेंबर हिज फ्रेंड एंड वेल विशर द सुपर सोल। भगवान को याद नहीं आता है, लोग सोचता है कि जितना कठिन कष्ट पाएगा तो एक दिन ना एक दिन भगवान को याद आ जाएगा, नहीं ऐसा नहीं होता है, सिर्फ कष्ट पाने से भगवान को याद नहीं आता है। जीवन में भक्त लोग अगर नहीं आएगा किसी का तो भगवान का याददाश्त नहीं आ सकता, ऐसा नहीं हो सकता है कि कष्ट पा रहा है और उससे ही उसका रियलाइजेशन आ गया है कि ये मेटेरियल वर्ल्ड बहुत डेंजरस है, इस मेटेरियल वर्ल्ड बहुत कठोर है तो भगवान का भक्ति करना चाहिए, ऑटोमेटिकली खुद से नहीं होता है, जितना भी कष्ट हो फिर कष्ट पाते फिर वो गलती करेगा। जब तक अपना जीवन में अपना किसी का जीवन भक्त लोग इंटरवेन नहीं करता है, भगवान का इंटरवेंशन होता है भगवान का भक्त के माध्यम से, भक्त लोग जब तक किसी का जिंदगी में नहीं आता है वो भगवान को याद नहीं कर पाएगा, सिर्फ सफरिंग करके वो सुधर जाना ये होता नहीं है, कष्ट पाके सब सुधर जाएगा, मेटेरियल वर्ल्ड में इतना कष्ट है, कष्ट का माध्यम से ही सिर्फ सुधर जाएगा ऐसा नहीं होता है। लोग सेक्स करता है एड्स होता है फिर से सेक्स करता है तो सीखता ही नहीं है, इतना आसान नहीं है। सिमिलरली दिस मेटेरियल वर्ल्ड में जो हम लोग है यहाँ पे कष्ट पाने के बावजूद भगवान का याद नहीं आए जब तक जीवन में भगवान का भक्त का इंटरवेंशन नहीं हो। प्रभुपाद जी अपना किताब के माध्यम से अपना संस्था का माध्यम से आया हम लोग का जीवन में, इसलिए हम लोग परिवर्तन हुए, खुद ब खुद नहीं परिवर्तन हुए, हम तो जानते ही नहीं थे कि हम आत्मा है, पहला बार जब हम सेमिनार में सुने तो हम चौंक गए, खुद ब खुद ये रियलाइजेशन होता ही नहीं, जब बहुत इजी है रियलाइजेशन समझना कि हम आत्मा है लेकिन वो इतना आसान नहीं है उसको समझना। भक्त लोग का आना जिंदगी में जरूरी है, इट इज नॉट एन ऑप्शनल एस्पेक्ट, to understand God we need devotees, otherwise we cannot understand। तो इसके बाद क्या हुआ, जो पुरंजन है वो मर गया, क्योंकि मरते टाइम उसका वाइफ के बारे में सोच रहा था वो, तो नेक्स्ट लाइफ उसको मिला एक लड़की का बर्थ मिला उसको नेक्स्ट लाइफ, जिसका जैसा सोच होगा वैसा ही जन्म मिलेगा। मरते टाइम अगर लड़की का याद करेगा कोई तो लड़की बनेगा नेक्स्ट लाइफ, इस्कॉन में भी ऐसा ही कहानी है ठीक है ना। तो एक ब्रह्मचारी था प्रभुपाद का टाइम पे, एक ब्रह्मचारी था, एक माताजी आता था मंदिर में उसके प्रति वो अट्रैक्टेड हो गया था, तो लेकिन उसका मृत्यु हो गया,
लेकिन वो नेक्स्ट लाइफ में उसको वो लेडी का बॉडी मिला, लेकिन भक्ति करने का पावर के कारण उसका पिछले जन्म याद था उसको। तो ये रियल स्टोरी है इस्कॉन में एकदम। तो नेक्स्ट लाइफ में वो जन्म लिया, एक लड़की का रूप में जन्म लिया नेक्स्ट लाइफ। वो ब्रह्मचारी था पिछले लाइफ में, लेकिन वो एक माता जी के प्रति बहुत ज्यादा अट्रैक्टेड था। मृत्यु हुआ वुमेन लाइफ इन नेक्स्ट बॉडी, लेकिन भक्त का परिवार में जन्म हुआ, वही टेम्पल के आसपास जन्म हुआ, पिछले लाइफ याद आ गया उसको। और जिस माता जी के प्रति अट्रैक्टेड था उस माता जी से जाके मीट किया हो, और लास्ट लाइफ का कहानी बताया कि हम आपके प्रति अट्रैक्टेड हो गए थे, इसलिए मैं इस जीवन में फीमेल बॉडी मिला है। रियल स्टोरी इन इस्कॉन, इट हैपेंड इन यूरोप और अमेरिका समवेयर। ये पूरा एकदम बैक टू गॉड एंड मैगजीन में आया था ये। सो दिस थिंग्स यू नो, शास्त्र जो बोल रहा है ये रियलिटी है, ये कोई काल्पनिक चीज नहीं है। तो अभी जो पुरंजन को नेक्स्ट लाइफ में एक वुमेन का बॉडी मिला, तो उसका शादी हुआ मलय ध्वज से, भगवान का बहुत बड़ा भक्त था मलय ध्वज। वुमेन का रूप में जन्म मिला, लेकिन एक डिवोटी लड़का से शादी हो गया, राजा किंग मलय ध्वज। मलय ध्वज बहुत ही भगवान का शुद्ध भक्त था। उसके साथ विदर्भ का राजा था, विदर्भ मतलब महाराष्ट्र का उस साइड में मलय ध्वज था। उसके साथ शादी हुआ, मलय ध्वज प्योर डिवोटी था भगवान का, पूरा हर टाइम भक्ति करते रहते। एक दिन क्या हुआ, जंगल में गया था मलय ध्वज के साथ वो लड़की, पिछले लाइफ में जो पुरंजन था। फिर सडनली मलय ध्वज एक दिन क्या हुआ, मेडिटेशन में बैठा और ही पास्ट अवे। उसका जंगल में जब वो दोनों था, उसको हिला रहा है, बॉडी ठंडा हो गया, ध्यान में बैठ गया है, कब बॉडी छोड़ दिया पता ही नहीं है मलय ध्वज। और उसका बीवी जो पुरंजन था पिछले लाइफ में, सोच रहे कब चला गया, बॉडी ठंडा पड़ गया, और फिर जब हिलाया थोड़ा तो नीचे गिर गया बॉडी। बहुत रोने लगा, इतना रोने लगा, क्या हो गया, मेरा हस्बैंड चला गया। इस तरीके से बहुत कष्ट पाया। द डॉटर ऑफ किंग विदर्भ एक्सेप्टेड अ हस्बैंड ऑल इन ऑल इन सुप्रीम। वो विदर्भ राजा का बेटी का रूप में पुरंजन जन्म लिया था। She gave up all sensual enjoyment and in complete renunciation followed the principles of her husband who was so advanced. Thus she remained engaged in his service. Next life में पुरंजन अच्छा तरीके से भगवान का भक्ति किया। यद्यपि वो लड़की का शरीर में था, लेकिन वो उसका जो पति था अच्छा भक्त था, इतना अच्छा भक्त था, और पूरा फॉलो किया उसका पति को, और उनका मृत्यु के बाद भी भगवान का भक्ति का प्रिंसिपल को फॉलो किया, और इस तरीके से वो भगवान का मतलब भगवान का भक्त बन गया नेक्स्ट लाइफ में। तो फिर इस तरीके से कहानी यहाँ पे खत्म। एक दो ठो मैं श्लोक बोलूंगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे है। माय डियर फ्रेंड, ये बॉडी के बारे में तीन चीज बोला गया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। हम लोग भगवान सबका हृदय में परमात्मा के रूप में है। शास्त्रों में एक एग्जाम्पल दिया गया है कि दो बर्ड का एग्जाम्पल दिया गया है, टू बर्ड्स, आत्मा एंड परमात्मा, बोथ आर इन द हार्ट। परमात्मा सब कुछ ऑब्जर्व कर रहा है, उपद्रष्टा और अनुबंधता परमात्मा का रोल है, भगवान है परमात्मा, भगवान ही है, भगवान का ही एक्सपेंशन है परमात्मा। भगवान परमात्मा का रूप में सबका हृदय में है, सब कुछ ऑब्जर्व कर रहा है, सब आत्मा का ऑब्जर्वेशन कर रहा है, क्या कर रहा है, और उनको हेल्प कर रहा है, गाइड कर रहा है, कैसे भक्तों के साथ उसका मीटिंग हो इसमें या गाइड कर रहा है, और वापस बैक टू गॉड इट जाए इसके लिए गाइड कर रहा है परमात्मा। गुरु है, चैत्य गुरु बोला जाता है परमात्मा, हृदय का अंदर में बैठा हुआ चैत्य गुरु का। तो परमात्मा एक बर्ड है जो ऑब्जर्व कर रहा है, और आत्मा एक बर्ड है, पक्षी है जो फल खा रहा है। आत्मा इस मेटेरियल वर्ल्ड में डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज करके एंजॉय करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन परमात्मा सब कुछ ऑब्जर्व कर रहा है।
और परमात्मा ऐसे गाइड कर रहा है, ऐसे सिचुएशन क्रिएट कर रहा है ताकि वो भगवान का पास, भगवान का धाम स्पिरिचुअल वर्ल्ड में लौट के आए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली देखिए, परमात्मा इतना सिग्नल दे रहा है इधर से, फिर भी आत्मा बिजी इन ओन सेल्फिश सेंस ग्रेटिफिकेशन। परमात्मा का बात अगर नहीं सुनेगा वो, परमात्मा अपना भक्तों का माध्यम से, भगवान का भक्तों का माध्यम से गाइडेंस दे रहा है। कृष्णा इज गिविंग गाइडेंस टू द डिवोटीज एक्चुअली, बट आत्मा अगर उस चीज को सही तरीके से नहीं सुनेगा ना, तब वो फिर गड़बड़ उसका मिश्र वर्ल्ड में रह जाएगा। इज द थिंग इन दैट सिटी, इन द टेक्स्ट 56 यू सी हियर, इन दैट सिटी द मटेरियल बॉडी देयर आर 5 गार्डन्स, 9 गेट्स, 1 प्रोटेक्टर, 3 अपार्टमेंट्स, 6 फैमिलीज, 5 स्टोर्स, 5 मटेरियल एलिमेंट्स एंड 1 वुमन हु इज लॉर्ड ऑफ द हाउस। देखिए मटेरियल बॉडी को कैसे डिस्क्राइब किया है, इस डिस्क्रिप्शन के साथ हम लोग खत्म कर देंगे। इस डिस्क्रिप्शन का मीनिंग दिया है, देखिए 5 गार्डन है सिटी में, जो मटेरियल बॉडी है वहां 5 गार्डन है, 9 गेट है। ये 9 गेट्स तो हम लोग सुने ही है, इसको तो बोलने का जरूरत नहीं। 5 गार्डन क्या है? 5 गार्डन क्या है ये बोलेगा नेक्स्ट वर्स में है। द 5 गार्डन्स आर द 5 ऑब्जेक्ट्स ऑफ सेंस एंजॉयमेंट, रूप, रस, गंध, स्पर्श, शब्द। दीज आर द 5 ऑब्जेक्ट्स ऑफ सेंस एंजॉयमेंट। रूप, आई का सेंस एंजॉयमेंट क्या है? रूप। आईज आर अट्रैक्टेड बाय द ब्यूटी ऑफ ब्यूटीफुल वुमन, रूप से अट्रैक्टेड हो जाता है रूप। आईज का सेंस ऑब्जेक्ट क्या है? रूप। रस, ये टांग का सेंस ऑब्जेक्ट है रस, अच्छा टेस्ट, अच्छा खाना। गंध, गंध मीन्स व्हाट? स्मेल। नोज का सेंस ऑब्जेक्ट क्या है? गंध, स्मेल। स्पर्श, टच। द स्किन वांट्स टू टच सॉफ्ट थिंग्स, स्पेशली ब्रेस्ट्स ऑफ वुमेन, दैट्स द सेंस ऑब्जेक्ट ऑफ द स्किन, सॉफ्ट थिंग्स, टचिंग सॉफ्ट थिंग्स, tries to sleep in a soft bed, and then shabdo, the sense object of ear is the shabdo. Bollywood ka song sunne ka man karta hai sabko. So this is the sense object of ears, material songs. So these are the 5 objects of sense enjoyment, which are the 5 gardens. The 3 apartments are fire, water and ether. Mainly the gross body is made up of fire, air and ether. Fire is there in our belly, which helps the fire of digestion. Without this digestive fire, without the food will not be digested. Bhim ka jo digestive jo ye tha, fire tha, wo bahut jyada tibra tha. Isliye usko jyada bhook lagta tha, jyada khana khata tha. Jin logon ka ye digestive fire jyada hai, wo log jyada khata hai. The 5 stores are the 5 working sensory organs. Store, master store hai, stores. 5 working sensory organs. What are the working sensory organs? 2 haath, 2 pair. No, sorry, 2 haath nahi, haath, pair. 2 go ho gaya, mouth ho gaya, 3 ho gaya. Working senses, we are working through these things, hands, legs, mouth, and then anus and rectum. These are the 5 working senses. Hand, we work through hand, we work through leg, we work through the mouth also, and we are working through anus and rectum. By rectum, one is working to create procreation. So these are the 5 working senses. They transact their business through combined forces of 5 elements, which are eternal. 5 elements: earth, water, fire, air, ether. Behind all this activity is the soul. The soul is a person and an enjoyer in deity. It tries to enjoy the material world.
And woman, what this woman represents? The woman of material desires. You, the soul becomes overly absorbed in sense enjoyment. This woman represents the woman of sense enjoyment, this desire of sense enjoyment. इस तरीके से नारद मुनि ये स्टोरी खत्म किया बताना प्राचीन परिषद को, और प्राचीन परिषद समझ गया कि उनके लिए ही बताया गया ये चीज। तो प्राचीन परिषद वो चीज समझ के नारद मुनि को अपना गुरु का रूप में स्वीकार कर लिया। नारद मुनि को बोला जो आप आदेश करेंगे वो हम करेंगे। Here ends this great story of Puranjana from the great literature Srimad Bhagavatam. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram.